दोस्तों हमारी मुर्गी और उसके बच्चे हो चुके हैं बेसहारा, क्योंकि इन बच्चों का बाप और इस मुर्गी का हबी इन सबको छोड़कर जा चुका है। आज सुबह हमारे मिनी ज़ू में ये मुर्गा खुला घूम रहा था कि तभी दुबई का शहजादा हमारे मिनी ज़ू में आ गया और ये हमारा मुर्गा उठाकर ले गया। और ये सब देखकर मुर्गी और इसके चूजे डर गए और अभी चूजे बिल्कुल अनाथ और बेसहारा है। लेकिन मैंने इनको इनके बाप का प्यार देने के लिए एक तरकीब सोची, क्योंकि इनके साथ वाले घर में एक गिनिया फाउल का जुड़ा रहता है और हमारा गिनिया फाउल का मेल अच्छा कमा भी लेता है, लेकिन इनके पास पालने के लिए कुछ चूजे ही नहीं है। तो मैंने सोचा कि इनको बच्चे भी मिल जाएंगे और हमारे बेसहारा चूजे को बाप का प्यार भी मिल जाएगा। लेकिन ऐसा करने से हमारी मुर्गी अकेली रह जाएगी। और अब आप ही मुझे बताएं कि ये चूजे मैं अपने गिनिया फाउल को दूं या नहीं। आप लोग लाइक एंड कमेंट करें पार्ट 2 के लिए।